ओ भाई साहब, ये क्या हो रहा है भाई साहब? बैंगलोर में हो रहा है बारिश, बहुत दिन के बाद हो रहा है बारिश। और देखो यहाँ पे पत्थर गिर रहा है ऊपर से। वो ये देखो, इसमें तो भर चुका है भैया। मेरा फोन के ऊपर भी गिर रहा है, फोन फटना चाहिए। अरे बाप रे, ये क्या है भैया? ये पूरा ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। हई हुई हो वाहिद, बच्चे की आइस मत देखी थी, ये देखो।